है दोस्तों, तो हेलो कीजिए सब लोग। तो रस्सी को पकड़ के रहने का, ओके। अगर टर्निंग मुंजी पावना बाते चुशना हाँ वो पिछन पे इधर फिर माना से यंगा टर्निंग को साइड क्योंकि बागर का मनो बागर जाती टर्न दा इशू रस्सियों को अच्छे से पकड़ के दोस्तों, है ना। एक बार ओके, रिलैक्स दोस्तों, रस्सियाँ छोड़ सकते हो। तो सोलो बंदा जा रहा है कोई पानी के अंदर? अभी नहीं, अभी नहीं।